तो आज अपना दोस्त लोग के हम अपना गाड़ी में बैठा करके पूरा भौकाल में चल रहे थे और इधर से उधर बहुत घुमा रहे थे इन लोग के। अस्सलामुअलैकुम। तो मेरा नाम है अमन और मैं झारखंड से और मैं उड़ीसा में रहता हूँ। सुबह सुबह अपना गाड़ी पार्किंग में लगा करके आ जाते यहाँ पे तो बहुत ज्यादा ठंडा लग रहा था और उधर मेरा अपना गाड़ी लाइन में लगा हुआ था लोडिंग करने के लिए। लगने के बाद हम अपना गाड़ी लेकर के आ जाते हैं गर्दन बहाल माइंस के गेट पे और यहाँ से मेरा गाड़ी लोड होगा अभी। फाइनली अपना गाड़ी लेकर के आ जाते हैं माइंस में आने के बाद अपना गाड़ी लेकर के हम आ जाते हैं लोडिंग पॉइंट पर। मेरा गाड़ी अभी यहाँ पे लोड हो रहा है। अपना गाड़ी लोड करने के बाद हम अपना गाड़ी से आ जाते हैं दोस्त लोग के साथ में घूमने और इधर मेरा दोस्त लोग बैठा हुआ था 2-3 ठो। आप लोग तो इन लोग के पहचान रहे, जो भाई इन लोग के पहचान रहे कमेंट करके जरूर बताइएगा। जाते जाते अपने भाई को फॉलो कर लो। मिलता है नेक्स्ट वीडियो में।